लो बच्चों, ये देखो एरोप्लेन उड़ रहा है। वाह, देखो कितना सारा टॉयज इधर पड़ा हुआ है। वाह, चलो इसको इधर रख देते हैं हेलीपैड के ऊपर। वाह, ये देखो बच्चों एक डंप ट्रक। वाह, क्या बात है, कितना प्यारा डंप ट्रक देखो बच्चों। वाह, ये क्या है? ये स्पाइडरमैन बच्चों। वाह, कितना प्यारा स्पाइडरमैन है देखो बच्चों। पीछे जा रहा है, ये देखो आगे जा रहा है। वाह, ये देखो बच्चों छोटा वाला टाटा का डंप ट्रक। वाह, कितना प्यारा डंप ट्रक है। ये देखो एम्बुलेंस। ये देखो बच्चों ट्रैक्टर। बच्चों ये देखो बच्चों मॉन्स्टर ट्रक। वाह, कितना प्यारा मॉन्स्टर ट्रक है देखो बच्चों। ये देखो जेसीबी। कितना बड़ा जेसीबी है। ये देखो और डंप ट्रक। बच्चों ट्रेन है, इसका बाकी का पार्ट की करके ट्रेन है। ठीक है बच्चों, सबको मारता है, बुराई को मारता है। बच्चों क्या है? वाह, ब्लैंकिंग का टॉय है देखो बच्चों। चलो उसको चला के देखते हैं। वाह, और एक बार करते हैं। वाह, कितना प्यारा है टॉयटा। ओहो, इसमें जगह पे नहीं है। और कर सकते हैं। कोई बात नहीं। ये देखो क्रोकोडाइल। प्यारा क्रोकोडाइल है। एक सुपर वाइट। ये क्या है? वाह, कलर बदलने वाला हाथी। वाह, कितना प्यारा है हाथी।